चाँद का रंग बदल रहा है, चाँद का रूप बदल रहा है। सब कोई इसको देखें और इसके अंदर चाँद ही है। मैं पुनः अपना कैमरा और करता हूँ 2.5, 2.6, 2.2, 2.1। आप देखिए और मैं दूर से देखने का प्रयास करता हूँ। ये कैमरा जा रहा मेरा, ये गया कैमरा, ये आ गया, आया। हाँ, ये अंतरिक्ष पर हम लोग पहुंच रहे हैं अपने कैमरे द्वारा। AI का ज़माना नहीं, हम साक्षात देखने का प्रयास कर रहे हैं। इसमें AI आप मत मानिएगा। ये मेरा प्रकृति का शोध है और मैं भौगोलिक तौर पर आपको बता रहा हूँ कि यह चाँद, इसका स्वयं का प्रकाश नहीं होता है। ये सूर्य के प्रकाश से अपना प्रकाश प्राप्त करता है। ये देखिए, नवदुर्गा उत्सव मैं आपको चाँद दर्शन करा रहा हूँ।